शांगला आबशार। आपको एक बार बताऊं, मैंने बहुत छोटी छोटी आबशारें देखी हैं। ये बड़ी आबशार नज़र आई तो मैंने कहा लाओ यहाँ रुक जाते हैं, वरना शांगला पूरा आबशारों वाला है और वहाँ पे आबशारें ही बहुत सारी। बहुत खूबसूरत नज़ारे ये देखें, ये शांगला की आबशार है। और ये मेरे बच्चे देखें कितना एंजॉय कर रहे हैं शांगला की आबशार। बहुत खूबसूरत नज़ारा है।